اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الله अल्लाह ही अल्लाह, अल्लाह ही अल्लाह, अल्लाह ही अल्लाह किया करो, दुख न किसी को दिया करो, जो दुनिया या मोहम्मद नूर मुजस्सम, या हबीबी या मौलाई, तस्वीर कमाल मुहब्बत। मेरे हाजत रवा फरिया